वेलकम बैक गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल साहिल फार्मा में। आज हम लेके आए हैं आपके लिए रेक्सकॉफ एलएस सिरप के बारे में। रेक्सकॉफ एलएस सिरप का यूज़ कहाँ होता है, इसकी डोज क्या होती है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो हमारी वीडियो को देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, ये रेक्सकॉफ सिरप सिप्ला कंपनी ने बनाया है। इसको 100 ml के पैक में आता है। इसका मार्केट प्राइस होता है 95 रुपीज़ और ये ईज़िली मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल होता है। इसके अंदर 3 कंपोजिशन पाए जाते हैं। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड होता है इसके अंदर, लीवोसॉल्ब्यूटामॉल होता है और गुफेंसिन होता है इसके अंदर। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जो वो होता है हमारा, वो 30 mg के उसमें होता है। लीवोसॉल्ब्यूटामॉल हमारा 1 mg होता है और गुफेंसिन होता है 50 mg। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड का यूज़ जो होता है वो कफ में किया जाता है। जब म्यूकस के साथ कफ ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसमें इसका यूज़ किया जाता है। गुफेंसिन क्या होता है, ये COPD अस्थमा में इसको यूज़ किया जाता है। और लीवोसॉल्ब्यूटामॉल भी हमारा अस्थमा और COPD में यूज़ किया जाता है। ये तीनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है। तो इस सिरप का डोज जो होता है वो 5 ml होता है। 5 ml 2 टाइम या अगर ज़्यादा कफ हो तो 3 टाइम इसको दे सकते हैं। लेकिन इस सिरप को किसी भी विदाउट मेडिसिनल प्रैक्टिशनर के अलावा इसको मत लीजिए, उसकी सलाह से ही लीजिए। और ये सिरप ईज़िली आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हैं। ऐसे ही हमारे मेडिसिन के रिव्यू आते रहेंगे इस चैनल पर, तो चैनल को देखते रहिएगा और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।